हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द चैनल। सो आज हम जा रहे हैं चारों मिलकर राफ्टिंग करने ऋषिकेश के अंदर। ये हमारे प्रथम भाई हैं, समझ नहीं आ रहा। मैं ललित शर्मा, ये हमारा कल्लू नंबरदार। बहुत ही मजा आने वाला है। इस ब्लॉग के अंदर आप बने रहना। क्या करना है? चलो भाई। पीछे से तो लुढ़केंगे, पता भी नहीं चलेगा। हम तो हल्के ही हैं। हम तो रिज्यूम करो कि हम आए। अभी जहाँ पे आप खड़े हो एक दो आप आगे चले जाओ। भैया पकड़ के क्या बैठना है? रोक रोक उधर रोक। मजे तो आ रहे हैं। तो हम लोगों का फर्स्ट रैपिड नेम ब्लैक मनी। देखो भैया, एक बार मैं और बता रहा हूँ, लास्ट बार सिंपल सा तरीका है। अगर हम लोग जगह से पैडल करेंगे तो पावर ज़्यादा लगाना पड़ेगा। रुक जाओ, ऐसे मत करो, इसको ऐसे नहीं करना, नहीं तो रैपिड में करोगे नहीं तो आप ही जाओगे, सीधा भारत हाथ ही जाएगा आपका। स्टॉप में पैडल था। तो गाइस सबसे पहले इधर देखो, सब लोग एल्बो हम लोगों का स्ट्रेट होना चाहिए। अगर हम लोग बॉडी कोऑर्डिनेशन सेम रखेंगे तो पैडल में एफर्ट कम लगाना पड़ेगा, थकेंगे कम। तो जस्ट बॉडी मूवमेंट फ्रंट टू बैक एक साथ। ठीक है, राइट वाले और सीधी करो। चलो भैया, चलो भैया, राइट वाले देखो। मैंने कोई कमांड दी है अभी आप जब मेरी सीट पे आ जाओ, मैं आ जाता हूँ आपसे। अच्छा, इधर आके चलाओ। मैं यहाँ से कुछ बताऊँ, मुझे यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिंपल सा है। और मुझे जब पैडल की जरूरत पड़ेगी मैं कमांड करूँगा, बाकी टाइम आराम से बैठे जाऊँगा। थैंक यू दादा। चलाए भाई। चलिए फॉरवर्ड अगेन। बॉडी मूव नहीं हो रहा, किसी का भी बॉडी मूव कीजिए। आप इनको आगे ले लो। आप क्या आ जाओ। अभी सब लोग पैडल आगे रख दो फ्रंट में, और साइड में रस्सी पकड़े नीचे उतर सकते हो आप लोग। और आगे जाएंगे हम लोगों को। गाना मैम इधर दिखाओ। पैसे लूंगी मैं। ले लेना। आलो वो गाँव तो पूछ जाओ। हेलो भाई, मजा आ रहा है। वो कितना का पूछ जाओ। अभी आप लोग इधर आ जाओ थोड़ा। मैं हिलूंगी नहीं, आप ऐसे ही कर लो। चलो इसमें पता है, आपने रियलाइज ही आगे भी आएगा। हाँ पता है मुझे। रस्सी को ना हल्का हाथ से पकड़। मजा आ रहा भाई, कुछ भी कहो। करण है ना भाई तू यहाँ। क्या चल तो मेरा बहुत ज्यादा है, ठीक है। मैं नहीं आती। देखना है तो मेरे को भी पीछे चलेगा। आ जाओ, अगर आओ तो कोई दिक्कत नहीं हो तो। जैसे पकड़ा हो ना ऐसे आराम से जल्दी दिखाओ ना, हमें भी तो दिखाओ। माओ के आगे चल रहे, मजा आ रहा है तुझी को। मजा आ रहा है तुझी को। अभी अलग अलग फ्लो होते हैं ना। कितना मन है करनी। कैमरा गर्ल इधर कैमरा गर्ल ही बोल दिया यार। अरे मैं हूं ना, जो टेंशन ले रहा तू डरना है। ना एक
क्या आप एक काम कर सकती हो, कैमरा खोल के उन्हें पकड़ा तो आप क्या जाओगे वीडियो में। नहीं मुझे नहीं आना, मैं तो बैठी हुई हूँ। फिर ठीक है। किसी को आना होगा जो अंदर भाई की बोलो हर बोलो पार्वती पत्ते वाला रेस्क्यू कर रहा हूँ, आजा रेस्क्यू कर रहा हूँ तुझे नाम में नहीं, वो अपनी नाम नहीं अरे पकड़ लो मेरे को इधर घुमा लो, पीछे घूम जाओ, पीछे भी अच्छा है। मेरे प्यारो कोई नहीं बच्ची छोड़ के ओशी कोई प्रपोज कर रहा है, देख ना मैरी मी हार्ट बना हुआ है, वो उसको प्रपोज कर रहा है। ओशी ओशी तू मुझे क्यों नहीं करती प्रपोज? क्यों नहीं करती? भाई किसको खींचना है? बड़ी मछली आई है। भाई आ जाओ अभी इसका क्वेश्चन शेयर। चलो वो देखो वो प्रपोज हो रही है, यहाँ तुम बैठ के चाह पूछ। अच्छा अच्छा फिर तो ठीक है। सारे हो गए होंगे ना, आज तो कम ही दिख रहे हैं। देखो देखो कितना मस्त लग रहा है। येलो वाला हर जगह सेम ही सेटअप है, कितने पागल हैं यार। 2-3 जगह सेम सेटअप है, प्री वेडिंग चल रही है। अच्छा चलिए लेट्स गो फॉरवर्ड अगेन। और हमारे तो शादी नहीं हुई। चलो तीन रैपिड आएंगे, अच्छे रैपिड्स हैं, तो रैपिड में सब लोगों का अच्छा पैडल चलना चाहिए एक साथ, ठीक है? भाई एक बात बताओ, ये यूं करना है या यूं करना है? नीचे पास में रहना ना अपने। तो सुंदर लग रहा है। चले हाँ चलेंगे। अरे एंजॉय भी कर लो। तो भैया सेकंड नंबर राइट साइड, सेकंड नंबर राइट साइड। नाइस। अवार्ड का मैं अवार्ड से बाहर बैठो, जितना हम लोग बाहर बैठेंगे उतना बैलेंस और अच्छा बार बनेगा। हाँ मतलब लेट्स गो फॉरवर्ड अगेन। चल ही नहीं रहा है। तो अभी आपको साउंड आ रहा होगा आगे पानी का। 3 रैपिड है, रैपिड का नाम है 3 ब्लाइंड माइस। तो रैपिड में एक तो हम लोगों ने चिल्लाना नहीं है, क्योंकि पानी का बहुत ज़्यादा साउंड होता है, सुनाई नहीं देता पीछे से आगे कौन सा कमांड मिल रहा है, ठीक है? रैपिड फिनिश होने के बाद हम लोग चिल्ला सकते हैं, बातें कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेट्स गो फॉरवर्ड अगेन। मेरी तो आवाज से फट गया उसी कपड़े। ओके स्टॉप। रैपिड में थोड़ा सा पैडल चलाना सब लोग, ठीक है? बॉडी मूवमेंट के साथ। आवाज आ रही है, कितनी बढ़िया आ रही है। आवाज आ रही है। चल रहा है पक्का। चारों साइड को घुमा लो। बैक तो नहीं कर दी ना, पता उसका हेड कहीं आ रहा है। कैसे You are most important person today. और क्या? कोई बच्चे ना, आपको तो आपको क्या दूर जाना पड़ेगा। ओके, पैर लॉक कर लेंगे सब लोग हैं। हम लोगों की ये कौन कह रहा था, कैमरा डाल देंगे। आप आगे ओशी पैर वैर ठीक कर ले, पकड़ पकड़ के बैठ। फॉरवर्ड अगेन गाइस, बातें नहीं। चलो गाइस फॉरवर्ड। अरे बाप रे असली। फॉरवर्ड अगेन।
अरे ये वाला खींचते हैं, यूं दिखा दो सॉन्ग सारे। हाँ 360 लगा रखा है। चलो चालू। सही खींचा था बस, नाइस। मेरे को तो ये होता लग रही है चला। जब मैन होता है ना, मैन बंदा बैठा होता वही अच्छा क्या उसमें अर्जुन जो बैठा होता उस तरफ में हमारा मैन और आएंगे क्या भैया? रैपिड आएंगे अपन तो सामने बाइक पर डालने का है। पैर फ्री कर सकते हो अभी है पैर फ्री कर सकते हो। सामने वाले भाई ने हमारे ट्रेन पकड़ी, सही बात है। जाओ आप। हाँ नाराज नहीं करना है। ये कप्तान को नहीं करना जिन्हें रस्सी पकड़ी हुई है। हाँ Okay, let's go forward again. कितना हुआ होगा भैया? 6 किलोमीटर। अभी हम लोग मतलब एक रैपिड और आएगा अभी आगे, उसको क्रॉस करने के बाद हम लोग आगे हम लोगों को जैसे अभी स्टील वाटर है यहाँ पे टाइम लगता है रैपिड में। आप देखो पानी का फ्लो चलिए लेट्स गो फॉरवर्ड अगेन गाइस। मजा आ रहा है ना? अब मैं 100 रुपए दे देना है। इसके अंदर वाली बात नहीं अपनी। जिन्होंने कैमरा लगाया सब उन्हें चुनाव उतर क्या उनको दे देना सब। कोई 10 मिनट है, ये तो बहुत है। कोई नहीं कम कर सकता, आप किस कर सकते हैं? ठीक है ना, हमारे तो 100 चले आएंगे। हम तो एक ही करते हैं। इधर पानी भी साफ होगा ज़्यादा ना, ये वाला पानी ज़्यादा था। यहाँ से आपको थोड़ा थोड़ा कम दिखेगा। वही हरिद्वार में आके तो पूरा गंदा होता है। वैसे गंगा जल का भी गंदा नहीं होता है, चाहे उसमें घोड़ा ही बनेगा ना। ये बात है। खराब होगा तो वैसे भी नहीं करता। तो ऐसी पिता की जगह तो क्लीन है। अभी मैं ऊपर से बर्फ निकलते हैं ना, ब्राउन सा हो जाता पीते है। हैं। अच्छा, मैला हो जाता 12-13 दिन मेरे को हो गए कंटिन्यू है। पीते अच्छा, मेन नेचुरल मिनरल तहसीम है, हम लोग का ये जब पीते और वो हैं लगता है कलर होता है ना उसका ऐसे कि जैसे मिट्टी होगा, लेकिन रहता नहीं उसमें, कलर हो जाता है उसका। चलिए लेट्स गो फॉरवर्ड।
वादियों के नज़ारे लेते हैं, उसमें बढ़िया कर रहा हूँ, बहुत बढ़िया बढ़िया कर रहा हूँ। नहीं ना, ऐसे दिखाते रहो, इन्हें दिखाते रहो। वो देखिए होटल है आगे ही हम लोग आए। टोटल कितना रैपिड आएंगे भैया इसमें? 7 आएंगे। अभी 4 चलेगी। चार चलेगा? चार्ज लगा, एक छोटा वाला भी तो गया है। 3 बड़े गए, एक फर्स्ट में आए थे। अच्छा भैया डेंजर वाला भी लाना अरे Okay, let's go forward again. तो अभी आपको साउंड आ रहा होगा तो नेक्स्ट रैपिड आ रहा है हमारे ऊपर, ठीक है? अच्छा जी भाई, नेक्स्ट रैपिड आ रहा है, साउंड आ रहा है ना। Okay, let's go forward again. Okay, stop. रैपिड का नाम है क्रॉस फायर। forward again. चलिए ऑल बैक। ओके स्टॉप। पीछे देखो झरना कितना बढ़िया है। ओशी ये देख। एक्सीडेंट। ये कोई करते तो रहेगा। और करें ये forward again guys। ओके स्टॉप स्टॉप स्टॉप। क्या व्यू है। एक पैडल मुझे दे दो आप। अभी क्या करना है आप लोगों ने, वो वाला पैडल देना है। Forward again guys। चलो लेना भी है? अच्छा हमें तो स्टॉप नहीं होना ना। ओके सब लोग पैडल अंदर को, दोनों पैर बाहर निकाल के जी आगे ओके। पैर नहीं आएंगे फिर बाहर। बैठो बैठो। छोटी छोटी हाइट। अरे आ जाएंगे। कितना अच्छा पानी है। आज में कितने बजे? क्या हुआ? इधर देखो, दरिया दिख रहा है। उल्लू उल्लू को लगाना चाहिए था, वो मुंडी घुमाता। अभी एक रैपिड आ रहा है हम लोगों का आगे। रैपिड का नाम है बॉडी सर्फिंग। जब मैं नीचे उतरने के लिए बोलूंगा, पैडल सारे लोग मेरे को पास कराएंगे पीछे और अपने अपने साइड से रस्से पकड़ के नीचे उतरेंगे, ठीक है? ओके। चलिए लेट्स गो फॉरवर्ड अगेन।
देखो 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 इधर देखो। निकाल लेना, आराम से जाइयो, रस्सी मत छोड़ना अश्मी, बहुत हल्के से पकड़ना है, हल्के से रस्सी पकड़नी है, सपोर्ट लेना है, खींचना नहीं है। फ्रेंड को ले लो। बहुत शाणे हैं। तो भैया फटाफट दे दो, फटाफट फटाफट। रहने दो रहने दो। दे मैं पहन लूंगा। मुझे दे। अबे ये तो आ गया भाई, हम लोग भाई। ए भाई प्रथम भैया की, प्रथम भैया की रैपिड में बनाऊंगा ना वीडियो। हाँ तो जाना ही शेर। हाँ जी सीधा पहना है। हाँ अब इसे बांधो। पानी से जब कूदेंगे हम, उसके बाद तो अपना फोन है ही सब पे, गोप्रो यही कूदना है ना बाहर। वाटर प्रूफ तो सही है ना, वो तो देखा जाएगा मत क्या है ना। चल लाई गई वीडियो ले लो और मैं लेना इधर। हाँ मेरे ऊपर आसमान नीचे। मैं नहीं करता रहूँगा ना, तो अपने आप ही आ जाएगी छोटी सी वीडियो ना। हाँ स्विमिंग आती है? स्विमिंग तो आती है। बढ़िया। इतनी नहीं आती, लेकिन इतनी आती कि बचा बढ़ जाऊंगा। मैं तो अपना आप आगे आ गया, वापिस कैसे आऊँ? नहीं हमारा ला इधर इधर ला दे। अरे बस पकड़ ले, बुरे पकड़ ले, पकड़ ले आजा। तू चट्टी उतारेगा क्या? अब आपकी भी आ रही है वीडियो। अरे भाई तो वीडियो है। ये देख वेरी गुड पैर से किक मारो ऊपर, पुश करो बॉडी को ऊपर। चल रुक जा, चलो बस मान लो कि आधा साइड बन गया। अभी ना रस्सी को छोड़ के, रस्सी छोड़ दो, फेस सामने की तरफ करो। रस्सी छोड़ो भाई। मैच तो तुझसे कर रहा है भाई। क्यों? फॉरवर्ड। ओके बॉस। सब ओके? चलो बॉडी के साथ। हाँ ऐसे ही लेते रहे, बहुत बढ़िया। लोकल लो भाई, लोकल लो। रैपिड आ गया। फॉरवर्ड फॉरवर्ड। चला चला फॉरवर्ड फॉरवर्ड फॉरवर्ड। चला दे रहा हूँ बॉडी के साथ साथ में स्टॉप। ए बीप।
भारत माता की जय। जिंदाबाद। मोदी तो मुमकिन है। आगे बैठ। आगे जो है सब ओके। सामने आ रहा है, सब आगे करो। ये ब्लॉग बना सकते हैं है भाई? नहीं भाई, मैं नहीं होने का, भगवान की दुआ से। इसे मैं होने नहीं दूंगा। तो भाई अरे यहाँ से ऋषिकेश तोला है? नहीं। से हाय कप्तान साहब। हेलो हेलो। भाई मुझे भी देखो, अभी तो मैं भी हेलो करूँगा। लेकर हेलो गाइस। विचार करने पे क्या करना है। ऐसे करना है, ऐसे से मानसी हाय। आगे चट्टान है, हम फुटने हैं। से हाय हटो। ये वाली डाल दे। हट जाओ भाई, बढ़ा देंगे। रोकेंगे। कूद जाऊँ मैं? पत्थर है यहाँ पे। पत्थर है ना भाई, रोकने का आइडिया ना भाई। निकाल के भाई जाएगा और उसमें चढ़ जाते हैं। थैंक यू भैया। सभी सब लोग अपना स्लीपर लेके बाहर आएंगे। सो गाइस हमने राफ्टिंग कर लिया है और बहुत ज़्यादा मज़ा आया है। बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया है। सो आई होप आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। सो एंडिंग करेंगी मैम। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू नॉट माय चैनल। नॉट माय चैनल। आप बोल दो थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट सब्सक्राइब। and thanks for watching. Thank you. Please subscribe more. Done.